हेलो दोस्तों, आप सबका हमारे इस वीडियो में स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 5 फ्रंट लोड फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स के बारे में। आपने देखा होगा कि आजकल घर के काम को आसान बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है और वॉशिंग मशीन्स उसी टेक्नोलॉजी की बेहतरीन उदाहरण है। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रंट लोड फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स का उपयोग करके आपका समय बचता है और वॉशिंग प्रोसेस को बहुत ही आसान बनाया जा सकता है। ट्रेडिशनल टॉप लोड मशीन्स के मुकाबले फ्रंट लोड मशीन्स कम बिजली व पानी का उपयोग करती है। इन मशीन्स में एडवांस्ड फीचर्स होते हैं जो आपके लॉन्ड्रीज को बेहतर तरीके से साफ करते हैं और सुरक्षित रखते हैं। फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन्स में क्लोथ्स ड्रम के अंदर घूमते हैं जो क्लोथ्स को जेंटली साफ करते हैं बिना उन्हें नुकसान पहुंचाए। इससे क्लोथ्स लंबे समय तक अच्छे दिखते हैं। फ्रंट लोड फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स चुनने से पहले कुछ बातें जरूर ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि अपने बजट के हिसाब से एक मशीन चुनें और साथ ही फीचर्स और परफॉर्मेंस को कंपेयर करें। अपने परिवार के अनुरूप कैपेसिटी का ध्यान रखें और ब्रांड और वारंटी को कंसिडर करें। चलिए अपने लिस्ट को शुरू करते हैं। 5वें स्थान पर है वोल्टास बेको की तरफ से आने वाली 6 किलोग्राम्स फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, जो कि 15 वॉश प्रोग्राम्स और स्पेशलाइज्ड कफ एंड कॉलर वॉश प्रोग्राम के साथ आती है। इसके साथ ही इसमें प्रो स्मार्ट इन्वर्टर मोटर है जो इसके वॉश साइकिल को स्मार्टली मैनेज करती है और हाइजीन प्लस टेक्नोलॉजी के साथ लॉन्ड्रीज को एक सेफ वॉश देती है। अगले स्थान पर है IFB 8 किलोग्राम्स 5 स्टार फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, जो कि एक्टिव कलर प्रोटेक्शन टेक्नोलॉजी के साथ आती है जो क्लोथ्स के रंगों को सुरक्षित रखती है। इस वॉशिंग मशीन में गर्म पानी से क्लोथ्स धोए जा सकते हैं क्योंकि इसमें एक इनबिल्ट हीटर लगा हुआ है और इसकी एक्वा एनर्जी फीचर हर वॉश को सिंपल और एफिशिएंट बना देती है। आगे तीसरे स्थान पर है बॉश कंपनी की iDews, जिसमें है iDews फीचर जिसकी सहायता से यह डिटेक्ट कर पाती है कि लॉन्ड्रीज में कितनी डिग्री ऑफ सोइलिंग है और कितना अमाउंट ऑफ डिटर्जेंट और पानी इस्तेमाल होगा। साथ ही इसमें हमें देखने को मिलता है वैरियो इन्वर्टर मोटर और वैरियो ड्रम टेक्नोलॉजी, जो क्लोथ्स को अच्छे से साफ करते हैं बिना उन्हें नुकसान पहुंचाए। और दूसरे स्थान पर है LG की बेहतरीन 11 किलोग्राम्स फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन, जो कई सारे स्मार्ट फीचर्स के साथ आती है और इसकी AI डायरेक्ट ड्राइव फीचर जो क्लोथ्स के फैब्रिक टाइप को डिटेक्ट करके उसके मुताबिक वॉश साइकिल यूज करती है ताकि क्लोथ्स किसी भी प्रकार से डैमेज न हो। और साथ ही इसकी 6 मोशन डायरेक्शन डायरेक्टरी सिस्टम ये ध्यान रखती है कि क्लोथ्स हर एंगल से अच्छी तरह से धुले हों। और लिस्ट की टॉप वॉशिंग मशीन है सैमसंग की 12 किलोग्राम्स वाली वाईफाई इनेबल्ड इन्वर्टर फुली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन, जो कि इको बबल टेक्नोलॉजी के साथ आती है, जिसकी वजह से लॉन्ड्रीज में डिटर्जेंट बेहद ही आसानी से घुल जाती है और क्लोथ्स को अंदर से साफ करती है, जो कि क्लोथ्स की लाइफ को भी इंक्रीज करती है। साथ ही इसमें हाइजीन स्टीम की फैसिलिटी मिलती है, जिसकी सहायता से लॉन्ड्री के सारे जर्म्स बैक्टीरिया आसानी से साफ हो जाते हैं। सभी वॉशिंग मशीन्स की बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में है और विकल्प व अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही अपने सुझाव कमेंट सेक्शन में शेयर करें ताकि हम वीडियो को और भी इंफॉर्मेटिव बना सके। चलिए जाने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन फ्यूचर में मिलती रहे। धन्यवाद।